मेथी का जो गुण है फिर वह आपको कफ रोगों से निवृत्ति करेगा। जिनको बलगम की शिकायत है तो मेथी के रोटी में थोड़ी सी मात्रा में यदि आप अदरक डाल दें तो और भी गुणकारी हो जाता है। और सब्जी के रूप में भी जब मेथी का साग होता है तो जैसे कि हमने चर्चा की साग बनाने की विधि के विषय में, जब मेथी ला करके आप उस मेथी को पहले धो करके तब सब्ज़ी बनाएं और उबालने के बाद में उसको ना निचोड़ें तो मेथी से ज़्यादा आपको लाभ मिलेगा। और मेथी गाजर, मेथी आलू, मेथी को विविध पदार्थों के साथ मिला करके हमारे देश में सब्जियां बनाई जाती हैं। वो सब्जी वायु शामक होता है। जिनको गैस बनती है, इंडाइजेशन की शिकायत है, उन सब के लिए वह मेथी बहुत ही उपकारी होता है। तो मेथी की सीज़न में जब मेथी उपलब्ध हो तो हमें मेथी का सेवन ज़रूर करना चाहिए। और किसी भी रोग से पीड़ित व्यक्ति हो, जब हम साग खाने के लिए मना करते हैं, जब किसी तरह से वातज व्याधि होती है, अर्थराइटिस होता है, शरीर के अंदर स्वेलिंग होती है या किडनी की प्रॉब्लम होती है, तो हम निषेध करते हैं बाकी सागों को खाने के लिए। उस स्थिति में भी आप मेथी का साग का सेवन कर सकते हैं। तो किसी भी तरह से किसी भी रोग से पीड़ित व्यक्ति मेथी का साग सेवन कर सकता है। सिर्फ वह ज़्यादा मेथी का सेवन थोड़ा पित्त को बढ़ा सकता है, हालांकि वह पाचन के बाद पित्त और वायु का भी शमन करता है। तो मेथी बहुत ही गुणकारी है साग के रूप में, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया। मेथी से एक लाभ और भी होता है, जैसे बहुत सारी माताओं बहनों को एड़ी में दर्द रहता है या किसी तरह से पिंडलियों में दर्द है, घुटनों में दर्द है, उनके लिए भी मेथी बहुत ही उपकारी है। मेथी का साग को आप ले करके उसको स्टीम में इस तरह से करें कि आप जैसे नीचे से पानी रख दें, ऊपर आप एक छन्नी रख करके उसके ऊपर मेथी को डाल दें और नीचे से अग्नि से स्टीम से, यानी कि पानी के ऊपर अलग बर्तन में छन्नी में रखी हुई जब अध पकी मेथी हो जाए और उसको गरम गरम जितना आप सहन कर सकते हैं गरम गरम अपने सूजन वाली जगह पर, दर्द वाली जगह पर बांध करके पट्टी बांध के सो जाइए। आप देखेंगे रातों रात में आपको पता भी नहीं चलेगा मेथी से किस तरह से सूजन खत्म हो जाती है और दर्द गायब हो जाता है। अत्यंत शोथ और पीड़ा निवारक है यह मेथी, बहुत ही गुणकारी है, बहुत ही लाभकारी है। जैसे कि मैंने बताया, स्टीम से पकी हुई मेथी को वहाँ बांध करके आप पट्टी बांध लें तो उससे तुरंत आपको दर्द में लाभ हो जाएगा। बहुत ही लाभकारी है यह मेथी दर्द के लिए और सूजन के लिए। यह तो बात हुई मेथी के साग की। और मेथी के साग को यदि बहुत ही बारीक पीसते हैं आप और पीस करके यदि लगा लेते हैं चेहरे पर तो उससे जो चेहरे की कांति है वह भी बढ़ जाती है और चेहरे की खुश्की भी दूर हो जाती है। तो उसके लिए भी आप चेहरे के लिए भी मेथी के साग का प्रयोग आप कर सकते हैं। अंदर से खाने से अंदर से लाली आपको मिलेगी और बाहर लगाने से भी चेहरे की कांति इससे बढ़ेगी। तो बहुत ही लाभकारी है।